आपने कभी सोचा है कि पहाड़ों पर खाना लेट क्यों पकता है? दरअसल जब हम ऊंचाई पर जाते हैं तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है जो दवा से खाने के पकने को प्रोसेस को कम करता है। कम प्रेशर की वजह से पानी जल्दी उबलता है जिससे खाना कम टेम्परेचर पर ज़्यादा टाइम लेता है। ऊंचाई पर ह्यूमिडिटी कम होती है जो जिससे सब्जी का मॉइस्चर इवेपोरेट हो जाता है, इसीलिए खाना जल्दी बनाने के लिए प्रेशर कुकर का यूज़ करते हैं क्योंकि ये प्रेशर को इंक्रीज़ कर देता है जिससे खाना जल्दी बनता है।